बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू मिक्स प्लेट मैशअप। उम्मीद करती हूँ आप सब जहाँ होंगे ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। आज की रेसिपी तवा चिकन जो कि बहुत ही मज़ेदार बनती है और इसको जो है मैं जिस तरीके से बनाती हूँ आपके साथ शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले मेरे पास 4 लेग पीस थे जिनको मैंने अच्छे तरीके से धो के जो है वो रख लिया और इस तरह से मैंने डीप कट लगा लिए। इसकी फ्रंट साइड पे भी लगाएंगे और इसकी बैक साइड पे भी जो है ना हम कट लगाएंगे ताकि जो मसाले हैं वो दोनों साइडों पर अच्छे तरीके से लग जाएं और कोई भी जो जगह है वो मसाले के बगैर ना रहे, ताकि जब हम खाएं तो कई जगह से ये होता है कि हमें जो है वो फीका लगता है। तो ऐसा नहीं है, इस तरह से आप कट लगा कर अच्छे तरीके से इसमें हमने जो है ना वो मसाला लगा देना दोनों साइडों पर। तो सबसे पहले मैंने इसमें 2 टीस्पून जो है वो सोया सॉस लिए। उसके बाद इसमें मैंने 2 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। कश्मीरी लाल मिर्च जो है वो हम इसलिए डालते हैं कि एक तो ज़्यादा तीखी नहीं होती और इससे रंग बहुत अच्छा आता है, तो वो मैंने डाली है। इसके बाद जो है इसमें मैंने तो 1/2 टीस्पून गरम मसाला, सूखा धनिया, काली मिर्च, दड़ा मिर्च, 1 टीस्पून मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है, थोड़ी सी हल्दी डाली है और ज़ीरा डाला है। और ये मसाला जात हैं जो घर में हमारे घरों में आम जो है मौजूद होते हैं, कोई ख़ास मसाले इसमें नहीं है। और ये 1 टीस्पून मैंने इसमें चाट मसाला भी डाला है, इससे एक अच्छा टेस्ट आ जाता है। और इन सब को अच्छे तरीके से जो है ना वो हम मिक्स करेंगे। और नमक जो है वो मैंने 1 टीस्पून जो है वो डाला। अब अपने मतलब स्टार्ट में इस जब हम मैरिनेशन करेंगे तो इतना ही नमक डालना है इसमें। थोड़ी सी हल्दी भी जो है वो कलर के लिए मैंने डाली है। ये सारे मसाले इस तरह से जो हम मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इसमें मैं 2 टीस्पून जो है वो ऑयल भी डालूँगी। ऑयल हम इसलिए डालते हैं कि जो हमारे मसाले हैं वो इसके अंदर जो है वो जब मैरिनेशन होगी तो वो सारे मसाले इसके अंदर बिल्कुल गोश्त के अंदर जो है ना वो फिक्स हो जाएंगे और वो जाके जो है ना अपनी जिस जगह पर मसाला लगेगा वो उसके साथ ही उसकी जो है ना वो एक फिक्सिंग हो जाएगी। मसाले जो है वो बाहर बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। और अब इसके बाद ये सारे मसाले जब हम मिक्स कर लेंगे तो उसके बाद इसको हम सारे जो चारों पीस हमारे हैं लेग पीस के उसके साथ हम इनको इस तरह से लगा के मसाले को रख देंगे। आधा घंटा या घंटा काफ़ी है। इसके बाद इसको जब ये हम ले लेंगे तो एक कढ़ाई लेंगे, उसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसमें हम इसको इतना ही पानी डालेंगे कि ये पक जाएं। 7 से 8 मिनट हमें चाहिए, ये सॉफ्ट हो जाएंगे थोड़े से और मसाले भी इसके अंदर जो है ना बिल्कुल जो है वो अंदर तक चले जाएंगे और फीका बिल्कुल नहीं रहेगा। इसमें हमने इतना ज़्यादा पानी नहीं डालना, इतना पानी कि जिसके अंदर वो गल भी जाए, थोड़ा सा हाफ डन हो जाए और बाकी जो है वो हमें पानी वेस्ट भी ना करना पड़े, मतलब ऊपर से हमें उतारने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये आप देख रहे हैं इस तरह से कितना अच्छा इसके अंदर मसाला जो है वो लग गया और ऑयल डालने से इसके अंदर एक शाइन भी आ जाती है। इस तरह से इसके अंदर कढ़ाई के अंदर जो है ना इसको हमने रख देना चारों पीस को। तो उसके बाद इसमें जो हमारे पास जिस डोंगे में हमने इसको मैरिनेट किया था ना उसी के अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे और वो मसाला वेस्ट नहीं करेंगे। जो थोड़ा सा वो डोंगे के अंदर रह गया था उसको अच्छे तरीके से हिला के वो इसी पीसों के ऊपर हम इस तरह से डाल देंगे और उसके ऊपर ढकना दे के 7 से 8 मिनट के अंदर जो है ना हम इसको पका लेंगे और ये बड़ा अच्छा जो है वो पक के तैयार हो जाता है, सॉफ्ट हो जाता है। उसके बाद जो है अगला फिर प्रोसेस जो है वो स्टार्ट होगा। ये देखें, आप देख रहे हैं इसमें कि बिल्कुल ये रेडी हो गया है। अब इसके साथ मैंने जो है ना बाकी सारी ये चीज़ें जो है वो अगले प्रोसेस के लिए, दही है मेरे पास, हरी मिर्च है, लेमन है, पुदीना है, प्याज, टमाटर, हरा धनिया और ये सारी चीज़ें मैंने इस तरह से काट के अपने पास रख ली हैं। अब ये तवा है, ठीक है, और अब जो हमने पीस वो कढ़ाई में तैयार किए थे उनको लेके हमने तवे के ऊपर इस तरह से रख देना है। फिर हल्की सी 1 से 2 चम्मच आपने ऑयल ले लेना है, घी अगर आप पसंद करते हैं घी डाल सकते हैं। उसके बाद आपने ये सारी जो है ना हरी मिर्चें इसके ऊपर इस तरह से डाल देनी है। अब तवा चिकन की जो जिसे आप कह सकते हैं ना
एक ख़ास जो सीक्रेट है वो यही है, हरी मिर्च की सारी गेम है। उसके बाद जो है ना इसका जब आगे मज़ीद इसमें मसाले वगैरह जाएंगे तो आप देखेंगे कि वो बहुत मज़े का टेस्ट होता है। ये दही है मेरे पास, इसमें मैंने ये चाट मसाला डाला है और इसमें मैंने जो है वो सुरख मिर्च डाली है यहाँ पर हाफ़ टी स्पून। इसके अलावा इसके अंदर थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला था। अब इसके अंदर हमने इसके अलावा जो है वो थोड़ा सा मैंने ये सूखा धनिया डाला है और फिर आगे थोड़ा सा मैंने इसके अंदर ज़ीरा पाउडर भी जो है वो डालूँगी। इसके अलावा थोड़ी सी जो है वो मेथी डालूँगी, सूखी मेथी जो होती है वो डालूँगी। और साथ ही बस ये जो सिंपल से मसाले हैं ये डालकर उसके बाद जो है ना मैं थोड़ा सा पुदीना डालूँगी। एक तो टेस्ट अच्छा आ जाता है पुदीने का, और दूसरा ये कि उससे जो है ना वो खुशनुमा लगती है चीज़, खुशबू भी आती है। टेस्ट तो होता ही है लेकिन एक खुशबू पुदीने की आप सबको पता बहुत मज़े की होती है। तो इस तरह से ये सारी चीज़ें इसके अंदर जो है ना दही के अंदर डालकर इस तरह से इसका हमने एक मिक्सचर बना लेना है। और मिक्सचर जब ये रेडी हो जाएगा तो अच्छे तरीके से इसको फेंट कर अपने पास रख लें। और जो तवे के ऊपर हमने ये रखी हुई हैं इस तरह से ये फ्राई हो रहे हैं और 3-4 मिनट हुए थे इस तरह से मैंने इसको रखा। साथ ही साथ हमने वो मिक्सचर तैयार कर लिया। अब वो मिक्सचर हम लेंगे और इसके ऊपर जो है ना वो डालेंगे। सबसे पहले ये है कि साथ जो टमाटर है वो भी आप डालें। और यही है ये सारी चीज़ें। असल जो तवा चिकन की रेसिपी और जो असल गेम है वो इन्हीं चीज़ों की होती है। फ्राई करने के साथ साथ अब हरी मिर्च का जो टेस्ट होगा और टमाटर होंगे और ये दही जो हम इसके ऊपर डाल रहे हैं, अब जब ये इसमें पकेगा ना तो इसका जो सारा वो टेस्ट है वो तभी इसी से इन्हेंस होगा और वो खाने का बहुत मज़ा आता है। बहुत जो है सिंपल मसाले होते हैं, जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि सारी जो गेम है वो हरी मिर्च और इसके फ्राई होने की, तवे के ऊपर जो है ना इसका फ्राई होना ये दही के मिक्सचर के साथ। और वहाँ पर तो ये होता है ना कि बड़ा तवा होता है कमर्शियली और वो ज़्यादा पीस जो है वो साइडों में उन्होंने रखे होते हैं। तो बाज़ दफ़ा ये होता है कि 2-3 तरीक़ों से ये तवा चिकन बनाया जाता है। कमर्शियली ये होता है कि वो इसको पहले फ्राई नहीं करते, ठीक है। वो इसी तरह से मसाला लगा के जो रखा होता है ना, मैरिनेशन करके रखी होती है, उसी को साइडों पर मतलब बड़े तवे के साथ वो रख देते हैं। साथ साथ वो आगे इसी तरह से पेस्ट में बनाते रहते हैं और बना के सर्व करते रहते हैं। फिर दूसरे साथ साथ इसी तरह से ऐड होते जाते हैं, तो उनको वहाँ पर जो है ना वो पहले फ्राई करने की इतनी ज़रूरत नहीं होती। लेकिन यहाँ पर ये होता है कि घर में अमूमन ये चलो तवा भी जो है वो एक हमारे पास एक नॉर्मल साइज़ का होता है और इसमें फिर हम इस तरह से ये होता है कि इजी भी हो जाता है। हम पहले इसको थोड़ा सा गला भी लेते हैं, हाफ डन कर लेते हैं और उसके बाद जब इसके अंदर भी सारे मसाले जो है वो शामिल हो चुके होते हैं, अब जब हम इस तरह से इसको बनाते हैं और तो इसका यकीन करें बहुत मज़े का टेस्ट होता है। और आप देख रहे हैं इस तरह से कि हरी मिर्चें भी मैंने सही जैसे कि वो कमर्शियली डाली जाती हैं ना वैसे ही डाली हैं। यहाँ पर आप हल्के हल्के जो है ना वो लेमन भी साथ ऐड करते रहें, तो एक बहुत मज़े का जो टेस्ट होता है ना वो इन सारी चीज़ों का पक कर एक बहुत मज़ा आता है। तो ये देखें इसकी साइड भी मैंने चेंज कर ली थी, अब ये देखें वो बिल्कुल खुश्क हो गया है और लुक देखें आप कितने मज़े की है। उम्मीद करती हूँ आपको जो है ये रेसिपी पसंद आई होगी।